And today the topic of discussion is going to be the introduction to behavioral sciences. The whole year I am the one who is going to teach you this subject, and although it is a minor subject in third year, but it's very important for you to pass it to move on to the next year. So in this regard, the first lecture is on the introduction of behavioral sciences. Next. So what actually is behavioral sciences? It is a study of human behavior through integrated knowledge of neurosciences, psychology, sociology and anthropology. It has been considered that human behavior might be very simple, but actually it is not a simple thing. It encompasses the neurosciences, the psychology, sociology and anthropology. This means multiple branches of psychiatry and sciences are taking into play to make this human behavior. Next. Now a widely recognized idea is that the psychological and social sciences, they play a role equal to biological sciences in determining states of health and disease. Previously it was thought that it is only the biological changes of chemicals or in invasion of germs that causes a disease or that causes a deterioration in health, but now recent research shows that a person is diseased or stuck into illness when there are changes or weaknesses in psychological and social aspects as well as biological. Next. So what is psychology and neurosciences? To understand a human behavior, it is of core importance to know about the psychology and the neuroscience. So they contribute to the study of human mind and roles played by its various functions. In these aspects, we examine the role of functions such as emotion, thoughts, cognitions, motivations, perceptions and intelligence in maintaining health or causing disease. Psychology also seeks to understand how personality develops. We are unable to understand human behavior if we have no or little knowledge of psychology. Psychology, although seems a simple, minute term, but it gathers a lot and lot of things. How the person is perceiving, how the person thinks about something, how he intellectually deals with something, how he solves problem, how he behaves with other people, these all things are included in psychology. And from 3 years of age till onwards, the personality of a child starts to develop. So this is how psychology works and contributes to behavioral sciences, that is the study of human behavior. Next. Now what is sociology? It influences on human behavior, and how we differentiate between psychology and sociology. Sociology is specifically the role played by the family, society and community in building up your thinking, in affecting your behavior. Sociology also helps doctor to understand the influence of society in its various units and institutions on the processes of health and how they can change to cause disease. For example, if you are living in a village or in a particular environment where it is thought that epilepsy is due to some saya of jinn or some nazrebad, so most of the people will follow that particular thinking. And to break that thinking and to convince a person for treatment or about the process of causation of disease,
It is important to remove the myths and misconceptions of that particular disease. Moreover, as I quoted the example of epilepsy, most of the time we need to break that misconceptions so that we can allow patient to go for a treatment, because specific negative health beliefs prevent patient from early detection and for treatment seeking. Next, the role of family, gender issues, social classes, socio-economic circumstances, housing, employment, social supports and social policies in maintaining health and causing disease. ये सारी चीजें भी सोशियोलॉजी के अंदर इंक्लूडेड है, जिसमें एक फैमिली का क्या रोल है एक डिजीज के बारे में. मिसाल के तौर पे एक घर में कुछ लोग रहते हैं जहाँ पे एक बच्चा बीमार है. अब वो बीमारी जल्दी बेहतर हो सकती है, जल्दी डिटेक्ट हो सकती है अगर मदर एंड फादर बच्चे की बीमारी को सीरियस लेंगे. अगर बीमारी को सीरियस ही नहीं लिया जाएगा तो बीमारी की डिटेक्शन भी काफ़ी देर से होगी और ट्रीटमेंट सीकिंग भी देर से होगा और ट्रीटमेंट का ड्यूरेशन भी बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग्ड होगा. इसी तरह जेंडर इश्यूज़ हैं. कुछ ऐसी सोसाइटीज़ हैं जहाँ पे मेल डिले करते हैं ट्रीटमेंट सीकिंग के अंदर, लेकिन ये जेंडर डिफरेंसेस एविडेंस बेस्ड हैं कि फीमेल बहुत अर्ली ट्रीटमेंट सीकिंग के लिए जाती हैं. उसमें सोशियोलॉजी कैसे रोल प्ले करती है, क्योंकि औरत बीइंग अ मदर या बीइंग अ वाइफ कुछ ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज होल्ड करती है कि उसने केयर गिविंग करनी होती है, रोज की एक रूटीन को रन करना होता है, तो उसकी बीमारी को डिफरेंट तरीके से देखा जाता है. इसके बरक्स आदमी अगर रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट पे या किसी भी चीज़ में इंजर्ड है या बीमार है, डायबिटिक है, उसे थकावट है, वो काम नहीं कर पा रहा, या वो डिप्रेस्ड है और वो काम नहीं कर पा रहा, तो उसकी इलनेस को एक डिफरेंट डोमेन में देखा जाएगा, क्योंकि वो मेन ब्रेड अर्नर है, उसने कमा के लेकर आना है. तो जो ये सोशल सर्कमस्टांसेस होते हैं, ये भी बीमारी की सीरियसनेस को, उसकी नौयत को तब्दील कर देते होते हैं. सोशल क्लासेस, इसी तरह कुछ ऐसी सोशियो इकोनॉमिक क्लासेस हैं या कुछ ऐसे ग्रुप्स हैं, कुछ ऐसे इलाके में रहने वाले लोग हैं जो एक बीमारी के बारे में कुछ मुख्तलिफ तरीके से सोचते हैं. जैसे कि मैंने आपको बताया कि विलेजेस में ज़्यादातर लोगों का ये कॉन्सेप्ट है, या जहाँ पे इलिटरेसी ज़्यादा है वहाँ लोगों का मुख्तलिफ बीमारियों के बारे में ये कॉन्सेप्ट है कि जी साया हो गया हुआ, ख़ास तौर पर साइकाइट्रिक इलनेसेस और एपिलेप्सी जैसी बीमारियों के बारे में, कि साये का असर है, कोई नजरे बद का सिलसिला है. तो ये सारी चीज़ें भी एलोपैथिक जो ट्रीटमेंट पेशेंट हमारे पास लेने आ रहा है उस उनके अंदर बहुत बड़ी रुकावट पैदा करते हैं. देन इज हाउसिंग, किस किस्म के घर के अंदर एक शख्स रह रहा है. हाउसिंग और एम्प्लॉयमेंट को एक साथ में डिस्कस करूंगी. किस किस्म की जगह पे एक इंसान रह रहा है, क्या वहाँ एक ही घर में बहुत ज़्यादा लोग रह रहे हैं, वहाँ पे इकोनॉमिक इश्यूज कैसे हैं. जैसे कि एक शख्स डायबिटिक है तो उसकी डाइट बिल्कुल मुख्तलिफ होगी दूसरे लोगों से, लेकिन एक ऐसी जगह जहाँ पे खाने पीने में ही बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है इकोनॉमिक बिहाफ के ऊपर, तो वहाँ पेशेंट को अलहदा से अपनी डाइट मॉडिफाई करने में बहुत ज़्यादा मुश्किल होगी. इसकी एक और एग्जाम्पल इस तरह से भी है कि अगर आप लोअर सोशो इकोनॉमिक क्लास से बिलोंग करते हैं, जहाँ पे आपके पास माशी मसाइल बहुत ज़्यादा महदूद हैं, तो वहाँ पे भी अगर कोई एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट आपको लेना पड़ रहा है जो कि कुछ बीमारियों का है, जहाँ पे आपके लिए ये इश्यूज़ है कि आपका जो ट्रीटमेंट है वो बहुत ज़्यादा प्रोलॉन्ग्ड है, या आपको कुछ सर्जरी रिक्वायर्ड है जिसके लिए आपको पैसों की ज़्यादा रिक्वायरमेंट है, तो वो सारी ट्रीटमेंट सीकिंग के अंदर एक बहुत बड़ी रुकावट पैदा करती हैं. इसके बरक्स कोई ऐसा शख्स जो कि एक ऐसे घर में रहता हो जहाँ पैसे की फरावानी है, उसको इकोनॉमिक फाइनेंशियल इश्यूज नहीं है, तो उसके लिए किसी डाइट को फॉलो करना, उसके लिए जो है किसी भी किस्म के एक्सपेंसिव या नॉर्मल ट्रीटमेंट को सीक करना आसान होगा. वो जल्दी डॉक्टर के पास जाएगा, उसकी बीमारी अर्ली डिटेक्ट होगी, जल्दी ख़त्म होगी, उसकी कंप्लायंस भी अच्छी होगी, वो दवाई को भी रेगुलर बेसिस पे खाएगा. नेक्स्ट इज सोशल सपोर्ट. ये सोशल सपोर्ट बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है, जो कि हमारे रवैये को मॉडिफाई करती है. एक ऐसी इन्वायरमेंट जहाँ हमसे कोई चीज़ नहीं हो पा रही होती, फॉर एग्जाम्पल हम पढ़ाई का ही सिलसिला ले लें, हमसे पढ़ा सही तरीके से नहीं जा रहा, हमें उस वहाँ डिफ़िकल्टी महसूस हो रही है, तो हमारे पेरेंट्स, हमारे फ्रेंड्स, हमारे ब्रदर्स सिस्टर्स ही वो लोग हैं जो हमारी सोशल सपोर्ट को बेसिकली बनाते हैं.
तो ये जो हमारे इर्द गिर्द की सोशल सपोर्ट होती है, अगर ये हमारे टूवर्ड्स एक पॉजिटिविटी शो करें, हमें इनकरेज करें, हमें मोटिवेट करें, तो उसका इम्पेक्ट हमारे ह्यूमन बिहेवियर पे क्या पड़ेगा कि हम भी पॉजिटिविटी की तरफ जाएंगे, हम भी मोटिवेटेड होंगे. और अगर कहीं ये चीज़ हमारी सोशल सपोर्ट के लोगों में से कोई डिटेक्ट करे कि वी हैव सम प्रॉब्लम और या हम किसी बीमारी की तरफ जा रहे हैं, तो वो हमारी मदद करेंगे, हमें इनकरेज करेंगे फॉर ट्रीटमेंट, फॉर इम्प्रूवमेंट, टू सीक अ डॉक्टर फॉर ट्रीटमेंट. देन आर द सोशल पॉलिसीज. सोशल पॉलिसी से मुराद एक तो घर का अपना एक माहौल है, सोसाइटी का अपना एक माहौल है, कम्युनिटी का अपना एक माहौल है, और साथ जो गवर्नमेंट डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या फेडरल लेवल पे किस किस्म की हेल्थ रिलेटेड पॉलिसीज बना रही है, क्या कोई अवेयरनेस प्रोग्राम जनरेट किए जा रहे हैं. इसमें बीमारी के अलावा जो एक और चीज़ बहुत ज़्यादा अहम है, वो हमारे मुख्तलिफ किस्म के रवैये हैं जिनको डिस्ट्रिक्ट लेवल पे या फेडरल लेवल के ऊपर हमें फॉलो करवाया जाता है. मिसाल के तौर पे पिछले कुछ अरसे में रोड ट्रैफिक एक्सीडेंट की शरह काफ़ी ज़्यादा थी, जिस वजह से हेलमेट के पहनने को यकीनी बनाया गया था. तो उसका भी मकसद ये था कि लोगों के कॉन्सेप्ट चेंज किए जाएँ उनकी हेल्थ के मुतलिक, और बीमारी से उनको बचाया जाए, हेड इंजरी से उनको बचाया जाए. फिर एक टेन्योर ऐसा भी आया लास्ट ईयर जिसमें हम डेंगू और मलेरिया के एक एपिडेमिक को फेस कर रहे थे पंजाब और सिंध के काफ़ी इलाकों में. तो वहाँ पे भी यही चीज़ की गई कि किस तरह आपने मच्छर से खुद को बचाना है, मच्छरदानी का इस्तेमाल, मॉस्किटो मैट्स और लोशंस का इस्तेमाल, पानी किसी जगह पे जमा नहीं करना ताकि मच्छरों की निगहदाश्त ना हो. तो इस तरह की चीज़ें गवर्नमेंट फेडरल लेवल पे भी कराई जाती हैं, कम्युनिटी लेवल पे भी कराई जाती हैं, स्ट्रीट्स की जो कमेटियाँ होती हैं वो उन चीज़ों को फॉलो कराती हैं. जैसे कि कोरोना के पेंडेमिक में जो सोसाइटीज़ कम्युनिटी लेवल पर बनी हुई हैं, डिस्ट्रिक्ट लेवल पर बनी हुई हैं और फेडरल लेवल पे, उसमें सारे कोरोना के SOPs को फॉलो कराने की जो कोशिश की जा रही है वो भी ये सारी ही है. क्योंकि हम रवैये को मॉडिफाई कर सकते हैं और रवैये को मॉडिफाई करके हम बीमारी के आने को प्रिवेंट भी कर सकते हैं, हम उसके साथ साथ अर्ली डिटेक्शन और अर्ली ट्रीटमेंट भी दे सकते हैं, और हम कुछ अच्छे रवैये लोगों के अंदर इनकलकेट भी कर सकते हैं. नेक्स्ट देन इस एंथ्रोपोलॉजी. न्यूरोसाइंसेस, साइकोलॉजी, सोशियोलॉजी के बाद जो चौथी चीज़ है वो एंथ्रोपोलॉजी है. इट इज़ अ स्टडी ऑफ इफेक्ट्स ऑफ द एवोल्यूशनरी हिस्ट्री ऑफ ह्यूमन बीइंग, जो वक्त के साथ साथ कई सदियों में आदमी के अंदर जो तब्दीली आती रही, जो माहौल ने उसके अंदर डाली, जो उसके अपने रवैये ने उसके अंदर डाली, जो वो अपनी माहौल की क्लाइमेटिकल या दूसरी नीड्स के ऊपर उसने अपने आप को चेंज किया, तो वो सारी चीज़ें हम एंथ्रोपोलॉजी के अंदर पढ़ते हैं. इट हाईलाइट्स कल्चरल हिस्ट्री, रेसियल क्लासिफिकेशन, जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ह्यूमन रेसेस एंड इफेक्ट ऑन हेल्थ एंड साइंस एंड सिम्टम्स ऑफ डिजीज. यहाँ पे बताने की कोशिश ये की जा रही है कि बीमारी एक ही होती है लेकिन उसको डिफरेंट कल्चर में डिफरेंट तरीके से परसीव किया जाता है. अगर हमारे कल्चर में एपिलेप्सी के बारे में आम आवाम का या इलिटरेट आवाम का कॉन्सेप्ट नजरे बद या जिन का साया वगैरह है, तो ये जो कॉन्सेप्ट है ये अफ्रीका में बिल्कुल भी नहीं होगा, या ये कॉन्सेप्ट जो है ये अमेरिका या यूके के लोग इसको ऐसे बिल्कुल भी कंसिडर नहीं करेंगे. इसी तरह रेसियल क्लासिफिकेशन भी बिहेवियर के हिसाब से मुख्तलिफ है. ऐसा हो सकता है कि कोई ऐसा बिहेवियर किसी एक इन्वायरमेंट के अंदर बिल्कुल नॉर्मल कंसिडर किया जाता हो लेकिन दूसरी ही इन्वायरमेंट में उसको बहुत ज़्यादा मायूब समझा जाए. फॉर एग्जाम्पल, ड्रिंकिंग अल्कोहल इन मैरिटल सेरेमनीज और इन और एज अ लाइजर एक्टिविटीज क्वाइट नॉर्मल इन यूरोपियन कंट्रीज, या क्रिश्चियनिटी वगैरह के मजहब में शायद इसको मायूब कई उनकी सेक्ट्स नहीं करती महसूस, लेकिन हमारी एक मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर या एशियन कम्युनिटी के अंदर अगर देखा जाए तो अल्कोहल ड्रिंकिंग को पब्लिकली तो मायूब समझा ही जाता है लेकिन सीक्रेटली भी, या इसको सीक्रेटली एम्प्लॉय किया जाता है, इसे सबके सामने नहीं किया जाता और इसके ऊपर बाकायदा सजाएँ मौजूद हैं. तो विद पैसेज ऑफ टाइम चीज़ें चेंज होती रहती. इसी तरह ह्यूमन बिहेवियर में अगर आप वे ऑफ ड्रेसिंग देखें तो वो भी बहुत ज़्यादा चेंज है. द टाइप ऑफ ड्रेस आई एम वेयरिंग, अगर ये मैं यूरोप या अफ्रीका या किसी ऐसी जगह पर, जंगलात या किसी जगह पर जाऊंगी तो वहाँ लोग मुझे बहुत हैरानी से देखेंगे, लेकिन मेरा यही गेटअप मेरी अपनी सोसाइटी में बिल्कुल नॉर्मल है. इसी तरह इफ़ अ लेडी कम्स टू पाकिस्तान
और वो जो है उसने बहुत शॉर्ट स्कर्ट पहनी हो, बहुत शॉर्ट उसने शर्ट पहनी हो, और वो अगर रोड पे इस तरह मार्केट में कहीं शॉपिंग करने जाए तो हमारे यहाँ सब लोग उसको घूरेंगे, देखेंगे, उसके बारे में बातें करेंगे, ठीक है? तो लेकिन यही रवैया अगर यूरोप यूके में कोई भी एशियन औरत भी करेगी तो वो इस चीज़ को मायूब बिल्कुल भी नहीं समझा जाएगा। तो यहाँ कोई रवैया, हम बात ये नहीं करेंगे कोई रवैया अच्छा है या बुरा है, यहाँ पे हम बात बेसिकली ये कर रहे हैं कि देर इज़ अ कल्चरल वेरिएशन, रेसियल वेरिएशन जो है वो मौजूद है। इसी तरह रेसियल क्लासिफिकेशन या वेरिएशन ये भी है कि जो ब्लैक अमेरिकन हैं उनके गुफ्तगू करने का अंदाज, एक दूसरे के साथ डीलिंग करने का अंदाज बिल्कुल मुख्तलिफ है। शायद वो जिस तरीके से एक दूसरे से गुफ्तगू और मजाक करते हैं उसको वो बुरा ना समझे, लेकिन हमारे जैसे लोग जिनके लिए वो रवैये बिल्कुल भी नॉर्मल नहीं है या वो कॉमन नहीं है, तो हमें वो चीज़ें उनकी एबनॉर्मल लगेंगी। देन जियोग्राफिकल डिस्ट्रीब्यूशन ऑफ ह्यूमन रेस, ये भी उसी चीज़ के अंदर आ गया। और जब हम डिफरेंट किस्म की दुनिया के एरियाज में रह रहे होते हैं तो बीमारियों के बारे में हमारा कॉन्सेप्ट भी चेंज हो जाता है और ट्रीटमेंट लेने का सिलसिला भी बिल्कुल हमारा चेंज हो जाता है। नेक्स्ट, सो स्टडी ऑफ कल्चरल मेथड्स ऑफ डीलिंग विद डिजीजेज एंड अदर डिस्ट्रेसिंग इवेंट्स ऑफ ह्यूमन लाइफ। तो एंथ्रोपोलॉजी को बेसिकली इसलिए पढ़ा जाता है, इसके बारे में इसके कॉन्सेप्ट को क्लियर करने की बेसिक वजह ये है कि फिर आप कल्चरल बिहाफ पे ही अपने पेशेंट को उसकी बीमारी के मुतल्लिक जो है डील कर सकते हैं और जिस मुश्किल हालात से वो गुजर रहा है उसको डील कर सकते हैं। मिसाल के तौर पे साइकाइट्री ओपीडी में कई ऐसे पेशेंट आते हैं जिन्हें सदमे की हालत में लेकर आया जाता है जब उनके घर के किसी करीब शख्स की वफात हो जाती है। तो वहाँ पे अगर कोई शख्स मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक़ रखेगा तो आप ग्रीफ से गुजरने के उसको मुस्लिम तरीके ही बताएंगे, जैसे कि आप उनको कहेंगे कि आप जो जाने वाले उस शख्स के लिए आप दुआ वगैरह करें, कुरान खानी वगैरह कराएं, आप खाना वगैरह पका के वो डिस्ट्रीब्यूट कराएं, आप उस अगर मर्द हजरात हैं या इजाज़त है तो आप कब्र पे जा सकते हैं, वहाँ पानी दे सकते हैं, थोड़ी देर आप वहाँ बैठ सकते हैं, मतलब इस तरह की आपको चीज़ें बताते हैं। लेकिन अगर आपके पास कोई ऐसा शख्स आता है जो कि मुस्लिम कम्युनिटी से ताल्लुक़ नहीं रखता और वो हिंदू है तो फिर आप उसे उनके तरीके बताएंगे। मिसाल के तौर पे आप उनको ये ज़रूर कहेंगे कि आप अपनी ग्रीफ की हालत को ख़त्म करने के लिए मंदिर में जाएं, वहाँ जाकर थोड़ी सी इबादत करें, प्रसाद डिस्ट्रीब्यूट करें गरीबों के अंदर, गरीबों को चैरिटी करें, ठीक है? इस तरह की आप चीज़ें जो है ना वो उनको कल्चर के हिसाब से बताएंगे और ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और ज़रूरी है। इसकी एक और मिसाल एक फिजिकल इलनेस में ली जा सकती है जिसे डायबिटीज़ कहते हैं। जैसे कि मुसलमानों में रोज़े हैं, इसी तरह जो हिंदुइज्म है उनके अपने रोज़ों के और इबादत के अपने तरीक़ेकार हैं, तो वहाँ आप उनको कुछ इस तरह चीज़ों के बारे में, डाइट मॉडिफिकेशन के बारे में उनके कल्चर के हिसाब से बताएंगे। वट डिजीज इज टू बी स्टिग्मेटाइज, विच सिम्टम्स टू बी केप्ट सीक्रेट, वट इज टू बी हैंडेड ओवर टू द डॉक्टर एंड वॉट इज़ टू बी डेल्ट विथ फेथ हीलर्स। ये एंथ्रोपोलॉजी कितनी इंपॉर्टेंट फील्ड है कि ये लोगों के जहन के अंदर इस तरह के कॉन्सेप्ट बिठाती है कि कौन सी बातें उन्होंने अपने पीर, मुर्शिद, फेथ हीलर्स, हकीम के साथ जाकर डिस्कस करने हैं और कौन सी ऐसे टॉपिक्स हैं जो वो डॉक्टर्स के साथ डिस्कस करेंगे। अमूमी तौर पे लोग जब किसी किस्म के फिट को विटनेस करते हैं, वो चाहे एपिलेप्सी का हो, चाहे स्ट्रेस रिलेटेड हो, तो वो हमेशा फिट के लिए पहले कंसिड्रेशन पे किसी फेथ हीलर, किसी मौलवी के पास, किसी पीर फकीर के पास ही जाएंगे। इसी तरह सेक्सुअल इश्यूज के साथ या मैरिटल इश्यूज में कोई मर्दाना कमजोरी या खवातीन किसी किस्म की प्रॉब्लम फेस कर रही होती हैं तो वहाँ लोग पहले डॉक्टर के पास आने के बजाय लाजमी तौर पर किसी हकीम के पास या किसी होम्योपैथिक डॉक्टर के पास जाएंगे। स्किन के इश्यूज में भी लोग पहले होम्योपैथिक डॉक्टर को सीख करते हैं और उसके बाद आके स्किन स्पेशलिस्ट को दिखाते हैं। तो ये सोसाइटी टू सोसाइटी ये चीज़ें वेरी करती हैं। इसी तरह बहुत सी ऐसी चीज़ें होती हैं जो स्टिग्मेटाइज्ड हो जाती हैं, जिनको नेगेटिवली लेबल कर दिया जाता है, जैसे एपिलेप्सी को लेबल कर दिया जाता है। लोग इस बात को छुपाते हैं कि लोगों को पता ना लगे कि उनके घर में किसी फर्द को मिर्गी की बीमारी है। लोग उन बीमारियों के बारे में कॉन्सेप्ट बना लेते हैं कि ये छूत की बीमारी है
और इस तरह के नेगेटिव कॉन्सेप्ट बना लेते हैं, और कई ऐसी बीमारियां जिनको स्टिग्मेटाइज कर दिया जाता है। स्टिग्मेटाइज बीमारियों में डिप्रेशन शामिल है, साइकाइट्रिक इलनेसेस शामिल है, एपिलेप्सी है, इसके साथ साथ एड्स या एचआईवी वगैरह शामिल है। और आजकल जो बीमारी स्टिग्मेटाइज चल रही है वो कोरोना डिजीज है, उसको भी स्टिग्मेटाइज बना दिया गया। लोग टेस्ट नहीं करा रहे, बता नहीं रहे, छुपा रहे हैं, और ये छुपाने और बताने का जो नुकसान हो रहा है वो नुकसान ये हो रहा है कि हम ये बीमारी और लोगों में भी फैला रहे हैं। नेक्स्ट, अंडरस्टैंडिंग द हेल्थ बिलीफ मॉडल एटीट्यूड्स ऑफ अ सोसाइटी एंड द रोल कल्चर असाइंस टू अ सिक पर्सन कैन हाईलाइट द इम्पोर्टेंस ऑफ एंथ्रोपोलॉजी। एंथ्रोपोलॉजी इसलिए भी बहुत ज़्यादा अहम है कि ये हमें एक सोसाइटी के हेल्थ बिलीफ मॉडल को अंडरस्टैंड करने में मदद करती है। हेल्थ बिलीफ मॉडल ये होता है कि एक आदमी सेहत के बारे में क्या कॉन्सेप्ट रखता है, क्या सोचता है वो। जैसे कुछ लोगों का सेहत के बारे में ये कॉन्सेप्ट है कि फल ज़्यादा खाए जाएंगे तो सेहत ज़्यादा अच्छी होगी। कुछ लोगों का कॉन्सेप्ट ये है कि जी इबादत ज़्यादा की जाएगी तो हेल्थ जो है वो ज़्यादा अच्छी रहेगी। तो इस तरह डिफरेंट सोसाइटीज़ में डिफरेंट लोगों के अलहदा कॉन्सेप्ट हैं। यूरोपियन एक ख़ास किस्म की कम्युनिटी है जिनका ये ख्याल है कि अगर अल्कोहल का इस्तेमाल किया जाएगा तो उससे आप हेल्दी रहते हैं। तो इस तरह ये डिफरेंट किस्म के सोसाइटी के अंदर कॉन्सेप्ट हैं। जब आप एक सोसाइटी को डील कर रहे होते हैं, आप पाकिस्तान से आप यूरोप जाते हैं, तो जब तक आप यूरोपियन कम्युनिटी के कल्चर को, उनके हेल्थ बिलीफ मॉडल को आप अंडरस्टैंड नहीं करेंगे, आप उनको डील ही नहीं कर सकेंगे। आप वहाँ पर अपने आप को ऐसे महसूस करेंगे कि आप अंधी गार में चल रहे हैं। इसी तरह कोई बाहर का डॉक्टर अगर पाकिस्तान आएगा तो वो बाहर की नॉलेज, उनके हेल्थ बिलीफ को यहाँ पे अप्लाई नहीं कर सकता। उन्हें यहाँ के लोगों के ही लेवल पे आना पड़ेगा, वो सारे कल्चर को समझना होगा। जो आपके पास पेशेंट आ रहा है वो किस रिलीजन के साथ है, उसकी उसकी क्या सोच का सिलसिला है, तो ही आप उसको अच्छे तरीके से डील कर सकेंगे। और इसके एंथ्रोपोलॉजी के साथ हमें सोसाइटी के एटीट्यूड्स का भी अंदाज़ा होता है। मिसाल के तौर पर अगर एपिलेप्सी का पेशेंट है, उसके घर वाले आप उनको बता भी रहे हैं कि ये न्यूरोकेमिकल बेसिस की वजह से ये सारी बीमारी हो रही है, इसके बावजूद भी अगर वो ये चाह रहे हैं कि वो किसी फेथ हीलर को दिखाना चाहते हैं, तो आप उनको डिस्करेज नहीं करेंगे, आप उनको कन्फ्रंट नहीं करेंगे, उनके साथ आर्ग्यू नहीं करेंगे। आप उनको अलाउ करेंगे कि हाँ बिल्कुल आप ऐसे कर सकते हैं, लेकिन आप उनको एक बहुत नरम सा मशवरा ये भी दे सकते हैं कि आप दम दुरूद वगैरह ज़रूर करवाएं, लेकिन इनको किसी किस्म की कोई दवाई ना खिलाई जाए। जो कोई भी होम्योपैथिक डॉक्टर है, कोई भी दे रहे हैं, वो आप दवाई इनको ना खिलाएं, वैसे आप इनको दम दुरूद वगैरह करवा सकते हैं। तो ये हमारा जो कल्चर है, जो हमारी सोसाइटी का एक नॉर्म है, जो हमारी सोसाइटी का एटीट्यूड है, ये इस बात को डिटर्मिन करता है कि एक बीमारी जो है उसको कैसे लेकर चलना है, क्या डॉक्टर को दिखाना है, फेथ हीलर को दिखाना है, और उसी से फिर हमारी जो हेल्थ के कॉन्सेप्ट्स हैं वो चेंज होते हैं। नेक्स्ट, सो बिहेवियरल साइंसेस ऐड टू द डिसिप्लिन ऑफ एनाटॉमी, बायोकेमिस्ट्री एंड फिजियोलॉजी टू सपोर्ट स्टडी ऑफ होलिस्टिक मेडिसिन। होलिस्टिक मेडिसिन का मतलब ये है कि सिर्फ इंसान की बॉडी को नहीं ट्रीट किया जाएगा, उसकी उसके पूरे जो कॉम्पोनेंट हैं जिसके अंदर उसकी बॉडी, माइंड और सोल है, उसका जिस्म है, उसका जहन है और उसकी रूह शामिल है, इन तीनों को एक साथ लेकर जाया जाएगा। तो एनाटॉमी के अंदर आप वही चीज़ पढ़ रहे हैं जो कि आप बॉडी के बारे में पढ़ रहे हैं, फिजियोलॉजी के अंदर आप सारी जो उसका सिस्टम है उसको देख रहे हैं कि, और बायोकेमिस्ट्री में आप सारी सेलुलर मॉलिक्यूलर लेवल के ऊपर बायोकेमिकल चेंजेस के बारे में पढ़ रहे हैं। तो बिहेवियरल साइंसेस जो है वो इन सारी चीज़ों के ऊपर ही डिपेंड करता है। अगर आपको एनाटॉमी नहीं पता होगी, बायोकेमिस्ट्री नहीं पता होगी, फिजियोलॉजी नहीं पता होगी बॉडी की, माइंड की और सोल की, तो फिर आप बिहेवियरल साइंसेस को अंडरस्टैंड नहीं कर सकते, या ये तीनों फील्ड्स बिहेवियरल साइंसेस के बगैर बिल्कुल नामुकम्मल है। नेक्स्ट, थैंक यू सो मच।